हाँ दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि अच्छे हों, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और बताइए, चाय वाय पी लिए कि नहीं? आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपको तबीयत कैसा है दोस्तों, कैसा नहीं है? और हमारे यहाँ ऐसा दवा मिलता है, चाहे जो मर्ज है आपको, चाहे जो दिक्कत है आपको, चाहे जो मर्ज है, तो 1 मिनट नहीं लगेगा। हम गारंटी के साथ बता रहे हैं कि आपको तबीयत ठीक हो जाएगा। बहुत अच्छी दवा मिलता है, क्योंकि हम भी लेके आए हैं। 1 रुपया आपको नहीं लगेगा दोस्तों, और बहुत अच्छी दवा मिलता है हमारे यहाँ। बहुत सस्ती दवा है, पैसा आपको नहीं लगेगा, 1 रुपया नहीं लगेगा। बहुत अच्छी दवा है दोस्तों, और हम भी लेके आए हैं। हमको आराम हो गया, इसलिए आपको बता रहे हैं। बहुत अच्छी दवा है दोस्तों। लाना है तो बताइए कमेंट में, हम मंगवा देते हैं आपको दवा। और नहीं तो आप दिखा के, चाहे जो मर्ज है आप दिखा के ले लीजिए दवा। बहुत अच्छी दवा है, और हम भी लेके आए हुए हैं, खा रहे हैं। अभी हम आए हुए हैं दूसरी जगह वीडियो बनाने के लिए। नहीं तो आप लोग को चलते हैं, अभी दिखा देते हैं। लेकिन अभी नहीं दिखा पाएंगे तो अगले वीडियो में मतलब दिखा देंगे। अभी दूसरी जगह है बनाने के लिए, क्योंकि हम जहाँ रह रहे थे दोस्तों, वहाँ झगड़ा हो गया था फिर, तो इसीलिए हम वहाँ नहीं जा रहे थे बनाने। दूसरे के रूम में अब बनाते हैं, तो इसीलिए आपको बता रहे हैं। दूसरी जगह बनाते हैं, तो इसीलिए आपको दवा नहीं दिखा पाएंगे। और जाएंगे तो कल अगले वीडियो में हम दवा दिखा देंगे, कौन सा दवा है। बहुत अच्छी दवा है, और आपको मंगाना है तो कमेंट में ज़रूर बताएं। आपको चाहे जो मर्ज है, तो आपको 1 मिनट नहीं लगेगा दोस्तों। हम गारंटी के साथ बता रहे हैं कि आपको तबीयत ठीक हो जाएगा। और रात में सोने के बाद में दवा खाना है, और सुबह उठने से पहले दवाई की एक खुराक खाना है। बहुत अच्छी दवा है। ये दवा खाना है सोने के बाद, मतलब सो जाने के बाद, और सुबह उठने से पहले एक खुराक दवा खाना है आपको। और बहुत अच्छी दवा है। कमेंट में बताइए आप लोग का तबीयत कैसा है दोस्तों। बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे कल अगले वीडियो में।